ट्विंग हेलो। हाय डॉली, क्या तुम मेरे घर सारे दोस्तों को लेके आ सकती हो? हाँ, अभी मेरे पास तुम लोगों के लिए सरप्राइज़ है। वक्त निकालने के लिए शुक्रिया। डॉली, मैं आ गई, यहाँ पे बैठ जाओ। हे डॉली, कैसी हो तुम? मैं भी आ गया। माफ़ करना, लेट हो गया। नहीं, इसमें कोई टाइमिंग नहीं थी। पता है, आज मैंने लकी गेम में हॉर्स राइडिंग की 4 टिकट पाई है। वाह, ये तो बहुत अच्छा है। हाँ, इसमें तुम सब अपना अपना नाम लिख दो। ये तुम्हारे लिए, ये तुम्हारे लिए और ये तुम्हारे लिए। दोस्तों, जल्दी आओ। देखो, यूनिकॉर्न। यहाँ पर बैठ जाओ। मैं आ गई। जरा अपने टिकट्स तो दिखाओ। ये लीजिए। पहले मनु आएगा। जाओ मनु। क्या ये तेज भागेगी? इसका नाम क्या है? इसका नाम ट्वाइलाइट है। तेज मत भागना। चलो, बैठ गया। चले। वाह, मज़ा आ गई। मैं देखो दोस्तों, मैं हॉर्स राइडिंग कर रहा हूँ। हाँ, शाबाश। रुक जा। क्या तुम्हें मज़ा आई? हाँ, बहुत मज़ा आई। ये तेज़ भागता है तो ही मज़ा आती है, धीरे भागता है तो बिल्कुल भी नहीं आती। वाह। अब अगला नंबर है डॉली। चाओ डॉली, तुम बहुत ही क्यूट हो ट्वाइलाइट। वो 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 रुको रुको, इसे मैं गिरने वाली हूँ। रुको, तुमने अभी से क्यों रोकवाया? क्योंकि मैं गिरने वाली थी। हाँ हाँ, चलो ठीक है। अगला नंबर किसका है अंकल? हाँ, अगला नंबर तो टेडी का है। नहीं, सॉरी, सिंड्रेला का है। चाओ सिंड्रेला। बैठ गए अच्छे से? हाँ, चलो। बहुत मज़ा आ रही है। और तेज भाग पाओ। रुक जाओ। अब आखिरी नंबर टेडी का है। मेरा नंबर। जाओ। सर, रुको। क्या आप मुझे धीरे करवाएंगे प्लीज़? ठीक है। वाह, ये पोनी तो आपकी हर बात मानती है। हे दोस्तों। रुको। तुम सबका यहाँ आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब चलो, चलते हैं। हाँ, चलो।
मेरे घर आने के लिए शुक्रिया तुम्हारा। कोई बात नहीं, रुको मैं जूस बना के लाती हूँ। ये लो, मैं आ गई। ये तुम्हारे लिए डॉली। शुक्रिया। तुम्हारे लिए स्ट्रॉबेरी वाला जूस। वाओ। ये तुम्हारे लिए मन्नू, मतलब टेडी। सॉरी माँ, टेडी। इट्स ओके। नाम इतने सारे नामों में तो कभी भी उलझ जाते हैं। तुम्हारे लिए बनाना वाला, मेरा फेवरेट फ्रूट। और ये तुम्हारे लिए पाइनएप्पल वाला। शुक्रिया। और ये मेरे लिए वाटरमेलन वाला। थैंक यू। तुमने हमें हॉर्स राइडिंग करवाई, इसलिए इसमें कोई बड़ी बात नहीं थी।